हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है फोनिक साउंड्स ऑफ टू लेटर वर्ड्स, जिसकी स्टार्टिंग हम वॉवेल्स की हेल्प से करेंगे। ए, ई, आई, ओ, यू। ए का साउंड होता है ए, ई का साउंड होता है ए, आई का साउंड होता है ई, ओ का साउंड होता है ओ और ओ, यू का साउंड होता है अ। अब हम प्रैक्टिस कैसे करेंगे? वॉवेल्स प्लस कॉन्सोनेंट। वॉवेल है हमारा ए और हमने सारे कॉन्सोनेंट के साथ बनाए हैं ताकि बच्चे की प्रैक्टिस होती रहे। ए का साउंड होता है ए, ब, एब, ए, क, एग, ए, ड, एड, ए, फ, एब, ए, ग, एग, ए, फ, एब, ए, ज, एज, ए, क, एग, ए, म, एम, ए, फ, एब। नेक्स्ट लेटर है हमारा ई। ई में भी वॉवेल्स प्लस कॉन्सोनेंट। ई का साउंड होता है ए, ब, एब, ए, क, एग, ए, ड, एड, ए, फ, एब, ए, ग, एग, ए, ज, एज, ए, म, एम, ए, प, एब। नेक्स्ट लेटर है हमारा आई। आई का साउंड होता है ई, वॉवेल्स प्लस कॉन्सोनेंट। आई का साउंड होता है ई प्लस ब, इब, ई, क, इक, ई, ड, इड, ई, फ, इफ, ई, क, इक, ई, म, इम, ई, न, इन, ई, प, इब। नेक्स्ट हमने लिया ओ। ओ का साउंड होता है ओ, वॉवेल्स प्लस कॉन्सोनेंट। ओ प्लस ब, ऑब, ओ प्लस क, ऑग, ओ प्लस ड, ऑड, ओ प्लस ज, ऑज, ओ प्लस के। यहाँ पे के का साउंड के ही लिया है, ओ के, और ओ का साउंड भी ओ हो गया है। ओ ल, ओ म, ओ न, ओ प। नेक्स्ट लेटर है हमारा यू। यू का साउंड होता है अ प्लस ब, अब, अ प्लस क, अक, अ प्लस फ, अफ, अ प्लस ह, अह, अ प्लस म, अम, अ प्लस न, अन, अ प्लस प, अप। ऐसे ही आप सारे वॉवेल्स प्लस कॉन्सोनेंट को मिला के टू लेटर वर्ड्स की उनकी प्रैक्टिस करवाइए, जिससे उन्हें थ्री लेटर वर्ड्स बनाने में आगे प्रॉब्लम नहीं होगी। अब मैं आपको बताती हूँ कि टू लेटर वर्ड्स कौन से होते हैं। सबसे पहले हमने ए ले लिया, एम, वॉवेल्स प्लस कॉन्सोनेंट, ए, न, एन, ए, ट, एट, ए, स, एस। सबसे पहले बच्चे एस ही इसको रीड करेंगे, फिर धीरे धीरे वो एस बोलना सीख जाएंगे। नेक्स्ट लेटर है हमारा ई। ई का साउंड होता है ए, लेकिन यहाँ पे कॉन्सोनेंट पहले है और वॉवेल बाद में है, तो ई का साउंड यहाँ पे ई ही रहेगा। ब प्लस ई ली, वो प्लस ई वी, म प्लस ई मी, ह प्लस ई ही। नेक्स्ट लेटर है हमारा आई। आई से टू लेटर वर्ड्स ये होते हैं, ए, न, ए, फ, ए, ड, ए, ज। नेक्स्ट लेटर है हमारा ओ। वॉवेल्स प्लस कॉन्सोनेंट से ऑन, ओके, ऑफ, ऑक्स, और। अब हम कॉन्सोनेंट प्लस वॉवेल करते हैं। जब कॉन्सोनेंट पहले होता है तो ओ का साउंड ओ ही रहेगा। एन ओ नो, एस ओ सो, जी ओ गो, लेकिन टी ओ टू होता है, टी ओ टो नहीं होता, डी ओ का भी साउंड डू होता है। नेक्स्ट है हमारा यू। यू का साउंड होता है अ, वॉवेल्स प्लस कॉन्सोनेंट में अ, स। अब यहाँ पे कॉन्सोनेंट जब दो हो जाते हैं तब उसका साउंड कैसे होता है ये मैं आपको बताती हूँ। ब, वाई, वैसे वाई का साउंड य होता है, लेकिन जब टू लेटर वर्ड्स में वाई लास्ट में होता है तो उसका साउंड आई हो जाता है। ब आई बाय, म आई माई। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।